तो हेलो एंड वेलकम गाइस, आपका स्वागत है रिफॉर्म रॉकस्टार में। तो गाइस लेकर आओगे हंग्री बर्ड्स की न्यू वीडियो के रिलेटेड एक बहुत बड़ी अपडेट, साथ ही साथ बताऊंगा उनके बिहाइंड द सीन्स भी। तो वीडियो को एंड तक देखते रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं हंग्री बर्ड्स की न्यू वीडियो आने वाली है। जी हाँ गाइस, उसके रिलेटेड उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर बहुत ही बड़ी अपडेट दी। साथ ही साथ बताऊँगा गाइस कि उनकी न्यू वीडियो होने वाली हॉरर या फिर कॉमेडी, साथ ही साथ वो किस दिन आने वाली है, किस डेट को आने वाली है, और गाइस उनकी न्यू वीडियो की शूटिंग स्टार्ट हुई है नहीं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। और गाइस अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हंग्री बर्ड के रिलेटेड कोई भी अपडेट मिस ना हो सके। और गाइस अगर आप हमें ज़्यादा ही फॉलो करना चाहते हैं तो गाइस आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन और होम पेज पे मिल जाएगी। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे हंग्री बर्ड्स की न्यू वीडियो इसी वीक आने वाली है। जी हाँ गाइस, इसके रिलेटेड अपडेट देते हुए उन्होंने एक वीडियो भी पोस्ट की जो कि मैं आपको वीडियो के लास्ट में या फिर कहीं पे भी दिखा दूंगा। तो गाइस उन्होंने वहाँ पे ये क्लियर कर दिया है कि उनके न्यू वीडियो की शूटिंग स्टार्ट हो गई है। और गाइस यहाँ पे आपका बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा था कि हंग्री बर्ड्स की न्यू हॉरर वीडियो कब आएगी। तो गाइस आपको बता दें, हंग्री बर्ड्स की न्यू हॉरर वीडियो तो अभी जल्द ही में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि गाइस आप सब जानते होंगे हंग्री बर्ड्स अपने चैनल पे हॉरर वीडियोस बहुत ही रेयरली अपलोड करते हैं, क्योंकि गाइस उनकी एक मेजर ऑडियंस है बच्चों की जो कि ज़्यादातर कॉमेडी वीडियोस को देखना प्रेफर करती है। जैसा कि आपको एग्जांपल में देखने को मिल सकता है कि उनकी कॉमेडी वीडियो टाइप्स ऑफ मैगी ईटर्स को मोर देन 50 मिलियन प्लस व्यूज़ मिल चुके हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हंग्री बर्ड्स को हॉरर वीडियोस अपलोड करना ज़्यादा इजी नहीं लगता है। तो गाइज़ उनकी न्यू वीडियो होने वाली है कॉमेडी वीडियो जो कि इसी वीक आने वाली है। और गाइज़ उसकी शूटिंग भी स्टार्ट हो गई, जिसका अपडेट देते हुए उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे कुछ ये स्टोरी पोस्ट की। तो गाइज़ चलिए आपको अब वो दिखा देता हूँ। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे उमेश ने और उनके नीचे लिखा हुआ है #सूट मोड ऑन। तो गाइस वीडियो में इतना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लें, फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पे। ज़्यादा अपडेट्स के लिए शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।